बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स एंड फैमिली। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ मैक्रोनी। हम मैक्रोनी के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो ये हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है चिकन तकरीबन मैंने हाफ़ के जी ले लिया है और इसे मैंने इस तरह के पीसेस में छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया। तकरीबन जिस तरह आप श्रेडेड करते हैं चिकन, उस तरह से आपने चिकन को श्रेड कर लेना है। उसके साथ मैं ऐड करूँगी एक फूल गोभी का मैंने ले लिया है। उसके साथ मैं ऐड करूँगी तकरीबन 1 पाव के करीब मैंने शिमला मिर्च ली है। 1 पाव में लूँगी यहाँ पर मटर, इनको मैंने बॉयल कर लिया है। इनको मैंने अच्छी तरह से बॉईल कर लिया है। और यहाँ पे मैं लूँगी तकरीबन 3 से 4 मैंने गाजर ली हैं और इनको भी मैंने अच्छी तरह से बॉईल कर लिया है। तकरीबन हाफ़ के जी के करीब यहाँ पे मैं मैक्रोनी लूँगी और इसको मैंने अभी बॉईल करना है। और इसको बॉईल करने का तरीका क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। और इसके साथ मैं ऐड करूँगी जो कि स्पाइसेस इसमें ऐड होंगे वो होगी हरी मिर्च 3 से 4 और नमक हस्ब ज़रूरत वो हमने साथ साथ ऐड करना है। और काली मिर्च ये भी हमने साथ साथ थोड़ी थोड़ी ऐड करनी है हर मसाले में, हर सब्ज़ी में। और इसके बाद इसमें जो चीज़ें ऐड होगी वो होगा 1 टेबलस्पून यहाँ पे मैंने लिया अदरक का पेस्ट, 1 टेबलस्पून मैंने लहसुन का पेस्ट लिया है और थोड़ा सा छोटी प्याज लेके उसे मैंने हाफ़ लेके उसे छोटे छोटे चॉप कर लिया है। और इसमें बाकी जो चीज़ें ऐड होंगी वो होगा सोया सॉस और इसमें ऐड होगा विनीगर और इसमें ऑयल ऐड होगा। तो आइए मैं अब आपको पहले इसको बॉईल करने का तरीका बताती हूँ कि आपने इसको बॉईल किस तरह से करना है और बाद में हम मैक्रोनी को बनाते हैं। हमने यहाँ पे पानी ले लिया है एक बर्तन में और इसको पानी को मैंने हल्का सा गर्म कर लिया है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे, क्योंकि पानी जब गर्म हो जाए फिर ये चीज़ें ऐड करें तो अच्छी तरह से बॉईल होती हैं। ये मैं इसमें मैक्रोनी ऐड कर दूँगी। उसके साथ ही मैं थोड़ा सा ऐड कर दूंगी इसमें तकरीबन 1 टेबलस्पून आपने सिरका ऐड करना है। और इसके साथ ही मैं ऐड कर दूंगी यहाँ पे 1 टीस्पून के करीब नमक और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आपके सामने इसका कलर आना शुरू हो गया है। अब हम इसे स्टोव पे रख देंगे और अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे। आपने भी ये भी चीज़ें डाल के इसे बॉईल कर लेना है और इसको मैं बॉईल करने के बाद आपको दिखाती हूँ। मैक्रोनी हो गई है बॉईल। अब हम इसे चेक कर लेंगे, हो चुकी है। जब ये इस तरह से टूटना शुरू हो जाए तो इसका मतलब है ये बॉईल हो। हम इसे स्टेन कर लेंगे और बाकी प्रोसेस हम शुरू करते हैं। अब यहाँ पे लेंगे हम एक पैन और हम इसमें अब डालेंगे तकरीबन 2 स्पून के करीब 2 टेबलस्पून आपने ऑयल डालना है और स्टोव को हम कर देंगे ऑन। और इसके साथ ही हम ऐड कर देंगे इसमें प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम अदरक लहसुन के पेस्ट को और प्याज को लाइट सा ब्राउन करेंगे। हमने इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, बस इसे लाइट सा ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन, जो कि बिल्कुल श्रेडेड पीसेस की तरह मैंने छोटा छोटा कर दिया है। बोनलेस चिकन आपने लेना है और इसे श्रेडेड पीसेस में कर लेना है। ये मैंने हाफ के जी की लिया है। और इसके साथ ही हम ऐड कर देंगे इसमें हाफ टीस्पून से भी थोड़ा आपने इसमें नमक ऐड करना है, क्योंकि हर सब्जी में हमने अलग अलग नमक ऐड करना है। और इसके साथ ही मैं ऐड कर दूंगी हाफ टीस्पून से भी थोड़ी ब्लैक पेपर और इसे हम फ्राई करेंगे। चिकन ने अपना कलर चेंज कर लिया है, जैसे कि आप देख रहे हैं चिकन का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसको कवर कर देंगे तकरीबन 2 मिनट के लिए और स्लो टू मीडियम आंच पे हम इसे कवर करेंगे ताकि अपने ही भाप में ये चिकन पक जाए। हमने इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना। 2 मिनट हो गए हैं इसे कवर किए हुए। अब हम चेक करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं चिकन अच्छी तरह से ब्राउन भी हो चुका है और गल भी चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1 टेबलस्पून आपने इसमें सोया सॉस ऐड कर देनी है। और इसमें हमने अच्छी तरह से पकाना है, क्योंकि सोया सॉस का टेस्ट ही इसे चेंज करता है और ये मैक्रोनी का टेस्ट इसमें फिर आना शुरू हो जाता है। चिकन अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसे ये निकाल लेंगे एक बर्तन में।
अब हम शिमला मिर्च डालेंगे और इसमें अभी ऐड कर देंगे हम 2 टेबलस्पून के करीब ऑयल। और इसके साथ ही मैं ऐड कर दूंगी इसमें ½ टीस्पून ब्लैक पेपर और ½ टीस्पून आप इसमें ऐड कर देंगे नमक। हर सब्ज़ी को अपने अलग-अलग इस तरह से फ्राई करना है, क्योंकि अलग-अलग करने से इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसको हम पहले इसी तरह से मिक्स करेंगे और इसमें आपको नज़र आ रहा होगा इसमें से पानी निकलना शुरू हो गया है। और अब हम इसे कवर कर देंगे तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए स्लो टू मीडियम आंच पे। इसे कवर किए हुए 2 से 3 मिनट हो गए हैं। अब हम इसका कवर उठा के देख लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं बिल्कुल भी नीचे नहीं लगी, ये अपने ही पानी में पक रही हैं। और इसके साथ ही मैं ऐड कर दूंगी इसमें 1 टेबलस्पून सोया सॉस। अब हमने इसी सोया सॉस में इसे पकाना है अच्छी तरह से, इस शिमला मिर्च को। ये हमारी शिमला मिर्च अच्छी से तैयार हो चुकी है, जैसे कि आप देख रहे हैं। इसी तरह से आपकी भी तैयार होनी चाहिए, इसे अच्छी से फ्राई होनी चाहिए। ये हमने ज़्यादा गलाई नहीं है, आपने भी बिल्कुल इसी तरह से इसे करना है। ये कच्चे कच्चे इसका टेस्ट आता है। डाल लेंगे। अब मैंने इसमें मटर डाल दिया और इसके साथ ही मैं ऐड कर दूंगी गाजर, क्योंकि ये थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में है तो मैं इन दोनों को इकट्ठे फ्राई कर लूँगी। आपकी अगर ज़्यादा क्वांटिटी हो तो आप इसे अलग-अलग भी फ्राई कर सकते हैं। दोनों चीज़ों को हमने बॉईल कर लिया था, मटरों को भी और गाजर को भी हमने बॉईल कर लिया हुआ था। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 2 टेबलस्पून ऑयल और इसके साथ ही मैं ऐड कर दूंगी इसमें ½ टीस्पून नमक और ½ टीस्पून हम इसमें ब्लैक पेपर ऐड कर देंगे। और अब हम इसे फ्राई करना शुरू कर देंगे। इसे हमने ज़्यादा पकाना नहीं है, क्योंकि ये पहले ही बॉयल हैं, इसे हमने सिर्फ फ्राई करना है। और इसके साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी 1 टेबलस्पून सोया सॉस। इसे हम बस 2 से 3 मिनट तक फ्राई करेंगे ऐसे ही, ताकि इसमें जो नमक और मिर्च हमने डाली है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए, सोया सॉस का टेस्ट इसमें चला जाए। अब हम इसे 1 मिनट के लिए कवर कर देंगे। इसे कवर किए हुए 1 मिनट हो गए हैं। अब हम इसका कवर उठा के देख लेते हैं। इसमें नमक मिर्च अच्छे से मिक्स हो चुकी है, आप चेक कर सकते हैं इसे खा के। अगर ना मिक्स हुई हो तो आप इसमें हल्का सा अगर पानी का छट्टा देना पड़े तो आप दे के, या सोया सॉस थोड़ा सा और ज़्यादा डाल के आप इसे 1 मिनट के लिए मज़ीद कवर कर सकते हैं। मैं स्पाइसेस इसलिए इसमें कम डाल रही हूँ क्योंकि उसके बाद मैंने इसमें केचप ऐड करनी है और मैंने चिली गार्लिक केचप ऐड करनी है। तो आप अगर स्पाइसेस अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो इसमें आप ज़्यादा डाल सकते हैं। इसे निकाल लेंगे। अब मैंने इसमें डाली है बंद गोभी। बंद गोभी में भी हम ऐड करेंगे इसमें 1 टेबलस्पून हम इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। इसके साथ ही मैं ऐड कर दूँगी इसमें ½ टीस्पून ब्लैक पेपर, ½ टीस्पून हम इसमें ऐड कर देंगे नमक और इसे अच्छे से हम फ्राई करेंगे। अब हम इसे तकरीबन 2 से 3 मिनट तक कवर कर देंगे स्लो टू मीडियम आंच पे। इसे कवर किए हुए 2 मिनट हो गए हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इसका कितना खूबसूरत कलर आया है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1 टेबलस्पून सोया सॉस और इसे अच्छे से मिक्स हम कर देंगे और मज़ीद 1 मिनट के लिए हम इसे इसी तरह से भून लेंगे। ये 1 मिनट के लिए फ्राई हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये जो सब चीज़ें हमने फ्राई की हैं मैं इस बर्तन में निकालती जा रही थी। ये जैसे आप देख रहे हैं बंद गोभी, शिमला मिर्च, गाजर, मटर और ये चिकन, ये सब कुछ मैंने इस बर्तन में निकाल दिया था। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें मैं ऐड कर दूंगी जो स्टेन की हुई थी और बॉयल की हुई थी मैक्रोनी।
ये जैसे कि आप देख रहे हैं, ये बहुत ही अच्छी बॉईल हुई थी, जैसे मैंने आपको बताया है। बहुत ही अच्छी बॉईल हुई है और बिल्कुल अलग अलग है, बिल्कुल साथ ज़रा भी नहीं जुड़ी। तो अब हम इसमें ये ऐड कर देंगे। इसका इसी तरह से आपने बॉईल करनी है और आपकी बहुत ही अच्छी ये बॉईल होगी। और इसके ऊपर ही मैं ऐड कर दूंगी, मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ शंग्रीला की गार्लिक चिली सॉस। आप कम या ज़्यादा इसकी क्वांटिटी कर सकते हैं। मैंने तकरीबन 1 कप के करीब इसमें डाल दी है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है और ये बिल्कुल तैयार है चिकन वेज मैक्रोनी। आप चाहें तो इसमें केचप ज़्यादा कर सकते हैं और स्पाइसेस अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप इसमें ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही लगे बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे फ्री में, और वो भी सबसे पहले। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।